ଏବେ ଏବେ ପାଣିପାଗ ବିଭାଗ ପକ୍ଷରୁ ଲଘୁଚାପ ନେଇ ଆସିଲା ବଡ଼ ସୂଚନା। ଭୀଷଣ ହେଉଛି ଲଘୁଚାପ କ୍ଷେତ୍ର। 24 ଘଣ୍ଟାରେ ରାଜ୍ୟରେ ଭାରୀରୁ ଅତି ଭାରୀ ବର୍ଷା ହେବ। ଉପକୂଳ ସହ ଉତ୍ତରକୁ ହାଇ ଆଲର୍ଟ ଜାରି କରିଛି ବିଭାଗ। ମୟୂରଭଞ୍ଜ, କେଉଁଝର, ସୁନ୍ଦରଗଡ଼, ସମ୍ବଲପୁରକୁ ସତର୍କ ରହିବାକୁ ପାଣିପାଗ ବିଭାଗରୁ ପରାମର୍ଶ। ଭୂସ୍ଖଳନ ସାଙ୍ଗକୁ ଘୂର୍ଣ୍ଣିଝଡ଼ ନେଇ ସତର୍କ ରହିବାକୁ ବିଭାଗ ପକ୍ଷରୁ ଏବେ ଏବେ ଜାରି ହୋଇଛି ବଡ଼ ସୂଚନା। ଏପଟେ ରାଜ୍ୟର ଅଧିକାଂଶ ସ୍ଥାନ ବିଶେଷ କରି ବାଲେଶ୍ୱର ସମେତ ଅଧିକାଂଶ ସ୍ଥାନକୁ ଅରେଞ୍ଜ ୱାର୍ଣ୍ଣିଂ ସହ ମାଲକାନଗିରି ସମେତ ପ୍ରାୟ ଅଞ୍ଚଳକୁ ୟେଲୋ ୱାର୍ଣ୍ଣିଂ ଦେଇଛି ପାଣିପାଗ କେନ୍ଦ୍ର। ତେବେ ନଜର ପକାନ୍ତୁ କ'ଣ ରହିଛି ପାଣିପାଗକୁ ନେଇ ବଡ଼ अपडेट। केउ सब जिला मानकरे 20 सेंटीमीटर ऊपर वर्षा हेबो, केउ सब जिला मानकरे 12 रु 20 सेंटीमीटर और केउ सब जिला मानकरे 7 रु 11 सेंटीमीटर मध्य वर्षा नहीं सतर्क रहिबाकू विभागरू एबे एबे बड़ सूचना जारी होची। ता पूर्व वीडियो को लाइक करनथिले एबे ही लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करनथिले सब्सक्राइब करी सांग साथी समस्त को शेयर करंतु। राज्य रे दिनकू दिन भीषण हेउची लघुचाप प्रभाव रे राज्य रे भारी रु अति भारी वर्षा लागी रहिची। गतर 15 दिन धरी राज्यर अधिकांश स्थान रे लघुचाप प्रभाव रे वर्षा हेउथिबा बेले पुणी एक लघुचाप सृष्टि होईची। एहार प्रभाव रे राज्य रे आहुरी 48 घंटा भीषण रु अति भीषण वर्षा नहीं पाणीपाग केन्द्र नुआ सूचना जारी होईची। पुणी थरे रेड वार्निंग जारी होईची। मयूरभंज समेत केउझर, सुंदरगढ़ और संबलपुर जिला को समस्त जिला मानकरे 20 सेंटीमीटर ऊपर वर्षार संभावना रही। पहाड़िया अंचल में भूस्खलन भली संभावना थिबारु सतर्क रहिबाकू विभाग परामर्श सह समस्त जिलापाल जिला प्रशासन को सजग रहिबा एसआरसी पक्षर परामर्श जारी होईची। समस्त जिला मानकरे रेड वार्निंग जारी होईची। तबे सृष्ट लघुचाप क्षेत्र में गांगेय पश्चिम और संलग्न यार पार्श्ववर्ती अंचल में सृष्टि होईची बोली पाणीपाग केन्द्र सूचना रही। परवर्ती 2 दिन पर यह ओडिशा अतिक्रम करिबो। यह झारखंड छत्तीसगढ़ दे गति करिवार संभावना थिबारु यार प्रभाव रे झारखंड, छत्तीसगढ़ और ओडिशा पश्चिमबंग रे भारीरु अति भारी वर्षा लागी रहिबो। एपटे राज्य पई सतर्कता सूचना जारी करछि विभाग। आगामी 24 घंटा राज्य पई प्रबल रु अति प्रबल बा अत्यंत प्रबल वर्षा नै समस्त जिला को सतर्क रहिबा पई कुआ जायछि। तबे ऑरेंज वार्निंग नै बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, ढेंकानाल, अनुगुल, बौद्ध, कंधमाल, कलाहांडी, बलांगीर, सोनपुर, बरगढ़, झारसुगुड़ा और देवगढ़ जिला पाणीपाग विभाग वर्षा चेतावनी रही। समस्त जिला मानक 24 घंटा ऑरेंज वार्निंग दि जाएगी। 12 रु 20 सेंटीमीटर मध्य समस्त जिला मानक वर्षा हेबो। घूर्णिझड़ सांगक बिजुली घड़घड़ी जारी रही पाणीपाग विभाग सतर्क सूचना कहुई। एतद्व्यतीत राज्यर अधिकांश स्थान में देखा मिल प्रबल वर्षा येलो वार्निंग नहीं केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, कटक, नयागढ़, रायगड़ा, कोरापुट, मालकानगिरी, नवरंगपुर और नुआपड़ा जिला पाणीपाग विभाग येलो वार्निंग दि जाएगी। सबु जिले में 7 रु 11 सेंटीमीटर मध्य वर्षा हेबो। पुणी थे आपको जनाऊँ सर्वाधिक वर्षा मयूरभंज, केउझर, संबलपुर और सुंदरगढ़ जिले में जारी रही। जहाँकि आज राति समस्त जिले में देखा मिल भारी रु अति भारी वर्षा सब जिले में रही। निश्चय सतर्क रहा वर्षा और वज्रपात समय घर न बाहर पाणीपाग विभाग परामर्श।